सबक छोटा परिंदा और दरख्त। एक दिन का जिक्र है। एक छोटा सा परिंदा अपने घोंसले से पहली बार उड़ा। वो बहुत खुश था, लेकिन थोड़ी ही देर में तेज हवा चलने लगी और आसमान पर काले बादल छा गए। परिंदा डर गया और उसे समझ नहीं आया कि अब वो कहाँ जाए। तभी उसे एक बड़ा दरख्त नजर आया। परिंदे ने उस दरख्त से कहा,